روح الجليل وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بلند آواز نال سب پڑھی الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا شفیع المذنبین وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا رحمت للعالمین اللہ رب العزت حمد و ثنا تو بعد درود و سلام بارگاہ سید الانبیاء محبوب کبریا شافی روز جزا نبی اکرم شفیع معظم تاجدار بطحا سرور کائنات فخر موجودات باعث تخلیق کائنات صدر بزم کائنات مصدر کائنات وجہ کائنات جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم بعد صدر محفل جان محفل فخر و سادات پیر طریقت و رہبر شریعت آل رسول نسل رسول خون بطول صاحبزادہ والا مرتبہ جناب صاحبزادہ پیر سید قربان علی شاہ صاحب جب الدین آستان عالیہ چشتیہ شریف انتہائی واجب القدر واجب الاحترام فاضل محتشم زینت العلماء حضرت علامہ مولانا حافظ غلام مرتضیٰ سیالوی صاحب دامت برکات القدسیہ دیگر علماء کرام نعت خوانان شیر لسان بانیان محفل نقیب محفل معززین علاقہ مہمانان گرامی ذی احتشام حاضرین و سامعین کرام اجدا پاکیزہ اجتماع بسلسلہ سالانہ محفل میلاد المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ دس علاقہ چک نمبر 110 جیم بے مجھے والا ڈپٹی والا انٹرچینج فیصل آباد پذیرے میں انتہائی شکر گزارا اج بھی اس محفل مبارکہ دے بانیاں دا برادری عزیز محترم المقام عزت باب جنابی عبدالستار سیالوی صاحب عزیزم جنابی عبدالغفار گولڑوی صاحب اور محترم المقام عزت ماں محمد طیب نوا نور سیالوی صاحب محمد طلحہ نور سیالوی محمد حمزہ نور سیالوی جنہاں نے بڑے تُس کے احتشام نال اس عظیم شان محفل مبارکہ دا انعقاد فرمایا میں انتہائی شکر گزار ہاں اس دا تمام منتظمین محفل دا اے ایس ٹی وی ماشاء اللہ تبارک و تعالیٰ دی بارگاہ دعا ہے رب تعالیٰ ان حالاتوں کا صدقہ جڑی نبی پاک نے بارے سعود کے بارے کے راج گزاری اللہ میری اور آپ احباب بھی آج دی رات قبول فرما کے سارے سارے واسطے ذریعہ نجات بنائی اما حلیمہ دے ویڑے دا صدقہ جناب عبدالستار سیالوی صاحب دے اس ویڑے تے بنیرے تے ڈیرے نو اللہ ہمیشہ شاہ پہ آباد رکھے قرب جوار تو تسی بھی تشریف لے کے آئے ہو جناب ڈاکٹر غلام مصطفیٰ صاحب بھائی مظہر بھائی محترم المقام عزت ماب محمد شفیق صاحب اور بھائی محبوب عالم صاحب
नाम नवाज शफीक साहब के रफीक साहब के पता नहीं की कुतम उस्मान साहब भी बैठे तशरीफ फरमा अल्लाह तबारक व तआला नबी पाक दे जोड़े पाक दी शरात विच सारे नु हर कदम ते नेक ने खैर अता फरमाए हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद आसिफ से आसी साहब भी तशरीफ ले आए आफत जी भी आए जिंदाबाद हाफ़ जी का नाम नहीं लिया उन्होंने दसिया कि मैं भी आया उन्होंने का भी नाम लेना जी माशाल्लाह भी तशरीफ लिया ने तो रब ताला नबी पाक के जोड़े पाकन की खैरात अल्लाह तबारक ताला सारे का उन्होंने जाना कबूल पर फरमाए ये भाई जफर इकबाल साहब कहते हैं मेरा भी नाम नहीं लिया उन्होंने भी गाना जी माशाल्लाह बहुत मुहब्बत करने वाले काफिला दर काफिला तशरीफ ले हो जोक दर मौज जोक दर जोक अल्लाह रब्बुल इज्जत सारे का उन्होंने कबूल फरमाए गिरामी कदर हजरात भाई अब्दुस्सत्तार सियालवी साहिब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इन्होंने शर्फ अता किया है ये यूट्यूब का इन्हें चैनल बनाया ASTV उस टीवी को चलाने वास्ते दूर दराज का सफर करते हैं सियालकोट जुम्मे वास्ते भी और दीगर महाफिल अपने बेटियों को नाल लेके जाते हैं ये टीवी चलाना मकसद नहीं है मकसद की है कि नबी पाक का पैगाम पूरी उम्मत तक पहुँचे लोगों ने फजूलियात वास्ते भी चैनल बनाए यूट्यूब हो या कोई भी सोशल मीडिया हर बंदे दी मोबाइल जेब च हर बंदा यूट्यूब बना सकते फेसबुक पे चैनल इनू किसी तरीके भी तुसी इस्तेमाल कर सकते हो खुशबख्त तो बंदा है कि जिन्हों रब ताला अपने महबूब दे दीन दी खिदमत वास्ते तौफीक अता कर दे इन्होंने ASTV बनाया और उहदे ते तकारीर नू उलमा नू और सनाखाना ने रसूल नू खुसूसन मेरी तकारीर अपलोड कर दें महाफिल ते जाना जितनी देर बंदा महफिल च बैठा रवे उतनी देर इंसान गुनाह तो बच जाता है गुनाह ना करना भी नेकी है एक ते महफिल दा सवाब दूसरा गुनाह तो बच जाना ये भी सवाब फिर अपनी औलाद नू नाल लैके जांदे ने ताकि बचपन तो औलाद दी तरबियत नेक होवे उलमा नू सुनन हजूर दीआं गल्लां सुनन महफिल च रूहानियत लैवन उन्हां ते हजूर दा रंग चढ़ जावे तो अल्लाह करीम ने इन्हों सादत नसीब फरमाई और अज इन्हों से मजीद अल्लाह ने करम बालाए करम यह किया कि इन्हों के वेड़े च नबी पाक का मिला सज गया रब ताला कबूल फरमाए किसी बाबे ने आख्या सी कि पानी भरन मटियारियां ते रंगा रंग घड़े भरिया उसका जानिए जिसका तोड़ चढ़े तो इन्हों का अज तोड़ चढ़ गए अल्लाह तबारक ताला कबूल फरमाए रब ताला बारे दिगर और हमेशा इन्हों ये सादत नसीब फरमाई रखे और अल्लाह सारे दे बख्तां ते नसीबां विच ये दिन बार बार करे कि हर एक दे वेड़े च नबी पाक दे जिक्र पाक दी महफल सजे और अल्लाह करीम कबूल फरमाए भाई जान कह रहे सन कि सानू उस तकरीर सुनाओ जिहड़ा तुसीं समुद्री कीती सी मैं कोशिश करना कि इंशाल्लाह उही तकरीर इन्हां नूं सुना देवां अजमत हजूर ताजदार सदाकत खलीफा बिला फसल बितहकीक कायनात के सब तो बड़े आशिक रसूल अव्वल मुस्लिम पहले मुसलमान इंज कहां कि इस्लाम के बूटे से जो पहली बहार आई तो इस्लाम के बूटे की पहली बहार का जो पहला फल लगे वह नाम अबू बकर सिद्दीक अज असी इंशाल्लाह उल अज़ीज़ ताजदार सदाकत खलीफा बिला फसल अमीरुल मोमिनीन खलीफा तो रसूल फनाफ रसूल हजरत सैयदना व मौलाना व औलाना हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दा तज़किरा करांगे क्योंकि जिहड़ा माहे मुकर्रम गुजर रहा है इस माहे मुकर्रम की 22 तारीख यानी 22 जमादियुल आखिर 22 जमादियुल सानी नु हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला दा उर्स मुबारक सी तो असा सारा महीना हुजूर ताजदार सदाकत का जिक्र किया अज भी इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ उसे ही उनवान ते गुफ्तगू अर्ज करांगे कुरान मजीद फुरकान हमीद की आयत मुबारक भी मैं इसे ही ज़िमन दे अंदर पढ़ने का शर्फ हासिल किया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया वल्लज़ी जा बिस्सिद्क फरमाया उस ज़ात वो हस्ती जिहड़ी सच लेके आई वसद्दक बिही और जिन्हें सच्चे की तस्दीक की उलाइक हुमुल मुत्तकून फरमाया वो मुत्तकी ने परहेज़गार ने
इस आयत मुबारक के अंदर रब ने सच्चियां का जिक्र फरमाया, फरमाया मेरा महबूब सच लेके आया। उलमा ने फरमा के वल्लज़ी जा अब इस सिद्क तो मुराद नबी पाक दी जाते और वसद्दक बिही तो मुराद हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक दी जाते पाक। अल्लाह दे सारे नबी सच लेके आए। आलमे अरबा के अंदर जब अल्लाह ने सारे नबियों की रूहों को इकट्ठा कर लिया और इरशाद फरमाया बा इद अखذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة, फरमाया ग्रुप अंबिया जब मैं तुम्हें दुनिया से भेजा तो किताब से हिकमत दे के भेजा, मैं तुम्हें नबूवत दे के भेजा, लोग तुम्हारा कलमा पढ़ते हो मन सुम जा अकुम रसूल मुसद्दिकुल लिमा माअकुम, फरमाया फिर ये रसूल तुम्हारे को तशरीफ लेके आवे जो तुम्हारी नबूवत तुम्हारी हिकमत तुम्हारी किताबों की तस्दीक करे। 1,24,000 नबी सच लेके आए तो मेरे नबी ने आखिर ते आखिरी नबी होके सारे नबियों की तस्दीक की कि सारे नबी सच्चे, तो जेड़ा नबी सारे नबियों की तस्दीक करे वह मुसद्दिक बनता है, तो जेड़ा मुसद्दिक की तस्दीक करे वह सिद्दीक बनता है। मेरे नबी ने सारे नबियों की तस्दीक की, अल्लाह ने फरमाया मुसद्दिक लिमा माअकुम, मेरा नबी मुसद्दिक बनया। ईसा अलैहि सलाम मेरे नबी की बशारत दी थी तो मुबशर बने, मेरा नबी सारे नबियों की तस्दीक करके मुसद्दिक बनया। सिद्दीक अकबर मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक करके सिद्दीक अकबर बन गए। कुरान मजीद के अंदर अल्लाह ने अपनी जदों पहचान कराई तो फरमाया कि मैं सच्चा, वमन असदक मिन अल्लाह कीलन वमन असदक मिन अल्लाह हदीसा, अल्लाह ने फरमा कौन जेड़ा अल्लाह नालों सच्चा कलाम करे, अल्लाह नालों सच्ची गल करे। अपनी बारी आई ते फरमाया मैं सच्चा, ते जब नबियां दी बारी आई ते रब ने नबियां दी भी ये पहचान कराई कि नबी सारे सच्चे। पढ़ा कुरान भाई, कुरान पढ़ा, कुरान पढ़ा। मैं आया पहली बार तुहाडे गांव में, क्यों जी? पहली बार, इंशाल्लाह हुण मैं आउंदा रहांगा जी, क्योंकि मैनू वाकई दिली मुहब्बत इस बंदे नाल। एएसटीवी ते एक अलादा मामला है ना, इन्हां दी मुहब्बत अल्लाह ने मेरे सीने च इस वास्ते डाली है कि एक ते इन्हां नूं अदब बड़ा है और अदब उन्नी देर तक नहीं आता जब तक किसी साईं दे हाथां च हाथ ना दे। आके याद रखिएगा, मिट्टी ओ ही होंदी है पर जदों कमियार दे हाथ लगदे ना फिर ओहदी या ते डोई बना लैंदा या हांडी बना लैंदा या कोई सोहना जिहा बर्तन या कोई सोहना जिहा ज़रूफ बना लैंदा है। मिट्टी से बंदा बनिया पर जो किसी कारीगर के हाथ लग दे फिर कोई सोहनी जी शायद बन जाता है। तो ये अदब जेड़ा मुर्शद खाने तो मिलता है इंसान को, तोहफा तन मिलता है, ये तरबियत इंसान मुर्शद खाने तो मिलती है। तो ये मुर्शद वाले ना इस वास्ते इन्हां दी तरबियत भी सोहनी हुई है, तो इन्हां दा जेड़ा अदब दा मिलना और मुहब्बत दा इजहार होंदा मैनूं ओह बड़ा प्यारा लगता है। अल्लाह ताला करे कि इन्हों अल्लाह मजीद बढ़ोतरी अता फरमाए। बड़ा कुरान भाई, थोड़ा जो जोर लगा के बोले जो सुभान अल्लाह, नहीं थोड़ा होर जोर लगाओ वाला, बुकला खोलो अपना ते नाल दे दा हाथ चुक के बोलो सुभान अल्लाह। ये जड़ी चार दीवारी है ना इन्हां दे मकान ते डेरे दी, अगले साल तक तुहाडी आवाज़ सुभान अल्लाह दी आवाज़ ना गूंजदी रहे, फरिश्ते झुक झुक एक दूसरे नूं कहण आओ जगह सी जिथे नबी दा मिलाद होया तो सुनी सुभान अल्लाह कह के गए सन। मैं दुआ करना शाह जी ते अलामा साहिब किबला आमीन फरमान मेरी दुआ कबूल हो जाए। या अल्लाह जिहड़ा सारे तो उच्चा बोले अज तो बाद अपनी अम्मी नूं अम्मी जी ते अबू नूं अबू जी आखे करे। हुण जिहड़ा इस तो उच्चा बोले पंज वक्त दा बा जमात नमाज पढ़न वाला बन जाए। हुण जिहड़ा इस तो उच्चा बोले इस रमज़ान शरीफ च अपने अबू नाल उमरा करके आवे। हुण जिहड़ा इस तो उच्चा बोले इस साल अपनी अम्मी नाल हज करके आवे। हुण जिहड़ा इस तो उच्चा बोले जोर लगा के हाथ चुके अज रात सौवें ते खाब च कमली वाला आ जावे। ते तेरा की जांदा जिहड़ा इस तो उच्चा बोले अज जाग दे महफल च सोहणे दा दीदार करा दे। माशाल्लाह हुण काम इत्थे रखिया जे भाई, सुनिए कुरान, अल्लाह ने रिजा फरमाया बाद कुन फिल किताब इब्राहीम इन्नहु काना सिद्दीकन नबिया बाद कुन फिल किताब इस्माईल इन्नहु काना
صادقاً الوعد وكان رسولاً نبياً فاذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقاً نبياً. اللہ نے قرآن مجید ہے جو کسے نبی دیواری فرمایا صدیق نبی تے کسے دیواری فرمایا صادق نبی. صدیق دا معنی بھی سچا تے صادق دا معنی بھی سچا. انہو کانا صدیق النبی انہو کانا صادق الوعد وکانا رسول النبی. اگر دونا لفظ دا معنی ایک تے رب نے کسے نو صادق تے کسے نو صدیق کیوں فرمایا؟ پہلے میں تانوں دسن لگا صدیق کینوں کہندے نے, پھر میں چلاں گا صدیق اکبر دے دروازے تے. اچھا بولو صادق دا معنی بھی سچا تے صدیق دا معنی بھی سچا. اہل لغت دے علماء نے ارشاد فرمایا صادق اس سچے نو کہندے نے جڑا زبان نال سچ بولے, صدیق اس سچے نو کہندے نے جڑا کردار نال بھی سچ بولے, صادق اس سچے نو کہندے نے جڑا سچ بولے, صدیق اس سچے نو کہندے نے جڑا جھوٹ بول ہی نہ سکے. ہور آسان کر دیواں, صادق اونوں کہندے نے جڑا جویں ہووے اوویں کہہ دےوے. ہور آسان کر دیواں, کوئی نوجوان آ کے تے ایتھے ڈیرے تے بیٹھ کے کہے کہ باہر جا کے لوگوں نوں آکھے کہ ڈیرے چ محفل ہو رہی, یعنی انہیں جو ہے وہ کہہ دیتا ہے, اُدھے چھ جھوٹ دی ملاوٹ نہیں کیتی, جو ہووے وہ کہہ دے وے وہ صادق ہوندا ہے, تے جو کہہ دے وے وہ ہو جاوے وہ صدیق ہوندا ہے, جو کہہ دے وے وہ ہو جاوے انہوں صدیق کہندے نے. میرا دل کردا میں ساری بحث سنوں, پہلے حضرت سخی سلطان باہو رحمت اللہ علیہ دے الفاظ چرز کراں. لے چلا پیرے باہو دے دربار ہوتے, بے مرشد چپ رہے تو مرشد والا بولے سبحان اللہ. آرے باندے سلطان نے فرمایا ثابت صدق قدم اگے تائیں رب آئے لبھی ذکر اللہ دا ہر دم پیا پڑھی وے ظاہر باطن ایوین ایانی مینو ہو پیا سنی وے نام فقیر کہ قبر جنا دی جیوے. پیر باہو نے فرمایا ثابت صدق تے قدم اگے رہے تے تائیوں رب لبیوے ہو. فرما دینے سچائی رمی ثابت صدق, صدق تے سچا رمی تے ثابت قدم رمی تائیوں رب لبیوے ہو. گرامی قدر حضرات صدیق انہوں کہندے نے جدے لبا چو جو نکل جاوے. آئیے میں اس ترجمے تے اس معنی دی وضاحت قرآن مجید دی آیت پاک تو کراں. توجہ ہے, تقریر شروع ہے, سبحان اللہ بھی شروع فرما دیو. نہیں یار میں ایڈی ڈھیلی سبحان اللہ دا گاہ کی نہیں آتی, سودا میرے کو سوچا. میاں صاحب فرما دینے جو کچھ ہٹی دے ویچ ہووے سو کڑنا ون جارے, ہک بن جارے موتی ویچن ہک من کے کج کارے. آتے میرے کھیسے ویچ سائیاں نے سودا عشق رسول دا رکھے آئے. میں گلی گلی ہوئی تقسیم کر رہے ہیں, شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات. گرامی قادر اللہ دے نبی حضرت یوسف علیہ السلام نے زلیخہ او ستمی کوٹھڑی چلے گئے, سات دروازے بند کر لیتے تالے لگا دیتے. کوٹھڑی چ جا کے نہ تے زلیخا نے حضرت یوسف علیہ السلام نو آکھیا قالت ہی تلک, کہنے لگی قالت ہی تلک, یوسف جلدی کر.
उन्हें अपना दुपट्टा उतारिया तो उस कमरे च एक बुत सी, उस बुत दे चेहरे ते दुपट्टा सटिया। हजरत यूसुफ अलैहि सलाम फरमान लगे, बीबी ये बुत ते दुपट्टा क्यों दिता? कह लगी, मेरा रब है ना, मैं इसकी पूजा करनी हाँ, मैं गुनाह कर लगी हाँ, तो ये सिर ते दुपट्टा दिता कि मैनू वेखे ना। यूसुफ अलैहि सलाम फरमावन लगे, तेरा रब नहीं वेखदा, मेरा प्या वेखदा, मेरा रब प्या वेखदा। नौजवानों, कायनात सारे तो हसीन औरत होवे ते कायनात चो सारे तो हसीन मर्द होवे, सतवीं कोठड़ी होवे, ताले लगा के ते औरत दुपट्टा उतार के ते उस नौजवान सोने हसीन नो आखे, कालत है तलक, यूसुफ जल्दी कर, वाह यूसुफ फिर तेरी पकीजगी तू सदके जावा। परमात्मा ने काल माज अल्लाह, अल्लाह दी पनाह, अल्लाह दी पनाह, अचानक अल्लाह दे नबी हजरत यूसुफ अलैहि सलाम दी निगाह उठी ते आपने देखा सामने दीवार च आपने अपने अब्बा जान अल्लाह दे नबी हजरत यकूब अलैहि सलाम नजरी आ रहे। हालांकि यूसुफ अलैहि सलाम मिस्र च ते यकूब किनान च, पर आपने दीवार च नजरी आए ते हजरत यकूब ने अपनी उंगली इस तरह दंदा दे नीचे दबाई है ते फरमाते ने, यूसुफ पुत्रा दौड़ जा, याद रखी नबियां दा पुत्र है ते आप भी नबी हैं। यूसुफ नबी, उन्होंने अब्बा जान यकूब नबी, उन्होंने अब्बा जी सहाक नबी, उन्होंने अब्बा जान इब्राहिम नबी, चार पुश्ता ते नस्लां लगातार नबी। अल्लाह दे नबी हजरत यकूब ने फरमा, पुत्र दौड़ जा। कुरान मजीद अल्लाह ने इरशाद फरमाया, इरशाद फरमाया, बलकद हम्मत बिही व हम्मा बिहा लौला अर्रा बुरहान रब्बी। अल्लाह फरमाता है कि जुलैखा ने ते हजरत यूसुफ दा इरादा कर लिया सी, यूसुफ भी जुलैखा दा इरादा कर लेंदे, लौला अर्रा बुरहान रब्बी, अगर अल्लाह दी बुरहान ना वेख लेंदे। वो बुरहान की है, इहदे तहत मुफस्सिरीन ने फरमाया कि वह बुरहान ये सी कि ओ सामने यकूब नजरी आ रहे दीवार च, जब अब्बा जी वाल वेख्या ना ते हजरत यूसुफ अलैहि सलाम दरवाजे वाल दौड़े। पढ़े लिखे नौजवान बैठे दरवाजे ने ताला लगा हुए ते बंदा दरवाजे वाल दौड़दा नहीं, पर वाह यूसुफ तेरे रब दी जात तवक्कुल तू सदके जावा। पता भी जी सात दरवाजे ने ताले लगे ने पर दौड़ पे, यूसुफ दा एतमाद वेख अपने रब दी जात उते, आप दरवाजे वाल दौड़े ते ताले टुटते जा रहे, दरवाजे खुलते जा रहे। गिरामी कदर हजरात, हजरत यूसुफ बच गए। आओ मैं थे थोड़ी जी दलील अर्ज करा। मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ने, आजड़ी पिया बकरियां चारे, डीगर दा वेला ते अचानक एक बकरी इजड़ चो विछड़ गई ते जेड़ी बकरी इजड़ों विछड़ी ओ बगियाड़ा जोगी, एक बगियाड़ उस बकरी दे पीछे लग गया, बकरी डर के दूर चली गई। अचानक बकरी ने डर के एक ऊंची जगह तो छलांग लगाई ते नीचे दलदल सी, बकरी दलदल च फंस गई। पिछे बगियाड़ ने भी छलांग लगाई तो वह भी दलदल च फंस गया। तो बगियाड़ रोवे तो बकरी हसे, थोड़ा हौला बोलो, बार आवाज नहीं जानी चाहिए, हाथ बिल्कुल नहीं चुकना, मत किधरे कोई शहीद ना हो जाए। बगियाड़ बकरी वाल वेख के कह लगा, फस मैं भी गया, फस तू भी गई, डुब के दूहा मर जाना, मैं रोना तू हस नहीं है। बकरी बगियाड़ नु कह लगी, ओ सूरज वाल वेख, बगियार सूरज वाल वेख के कह लगा, सूरज पे गुरूब आंदा ते डुबदा है ते शाम पे पैंदी है। बकरी कह लगी, वे शाम पे चली, मेरे मालक ने बकरियां चार के घर जाना है, उन्हें बाड़े च जाके बकरियां गिननियां ने, विच मैं नहीं होना, मेरे मालक ने आके मैनू ढूंढदियां ढूंढदियां कढ के लै जाना है, फिर तेरा की बनेगा, तेरा ते मालिक ही कोई नहीं, एक दस एक दस चकवा लियो फैसला बाद दबा लियो, पता चल गया मालक जूंदे आन पहचान आई जांदे, मालिक जूंदे आन। मालिक जूंदे आन ते बचान आई जांदे ने। लै चला हजरत मियां मुहम्मद बख्श दे दरबार उते, चलो तुसी नहीं बोले फिर कदे लै जावांगे। मैनू ते भाई सियालवी साहब जदों मिले इन्हें आख्या साडे पिंड आओगे तो याद ही करोगे, ये गल मैनू हुण समझ आ रही है। रोंद ना मारो तो उच्चा जा बोलो सुभान अल्लाह।
आरबे कड़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमा देने माली बाग दी माली बाग दी राखी करे कच्चे ओन या पक्के आए ते पीर मुरीदा ते सिर तेरे दे उन युद्ध होन गे सच्चे पीर मुरीदा दे सिर ते रहिंदे नियुद्ध होन गे सच्चे पीरे बाबू ने परमा साहब कुमा ते मेरा मुर्शिद वसे मेनू वेच निगाह दे रखे हू जम जम जीवे मुर्शिद बाहू जेड़ा लू लू दे वेच वसे हू। हजरत यूसुफ दौड़ गए, जुलैखा ने अपने शौहर नु कह के हजरत यूसुफ नु जेल च कैद करा दिता। आप जब जेल च गए ना ते सारे कैदी हजरत यूसुफ दे मुरीद हो गए। सोहना ही बड़ा सी, एडा सोहना रब दा नबी यूसुफ के माई वडेरी हजरत यूसुफ को लेकर दिन आके कह लगी तू एडा सोहना तू आप बनया कि तेनों किसे बनाया है। फरमाते ने अम्मा तू तो यूसुफ वेख्या कदे बनाउन वाला वेखे लखा यूसुफ भुल जावे। सारे कैदी हजरत यूसुफ दे मुरीद हो गए। विच दो कैदी ऐसे सन कि उन्हां दे दिल च हजरत यूसुफ दा हसद आ गया। किसी की इज्जत वे के हजम करना बड़ा औखा काम है, है ना। किसी की कोठी वे के, किसी की कार वे के, किसी की इज्जत, किसी की शोहरत, किसी का हुसन वे के बर्दाश्त करना। याद रखी हसद बड़ी बुरी बला है। मेरे नबी ने फरमाया कि हसद एक अग जेड़ी इंसान अपने अंदर आप ही लगा लेंदा ते आप ही सड़दा है। जिद को हसद करदा नु खबर भी नहीं होंदी। मेरे नबी ने फरमाया हसद नेकियां नु इंज खा जांदा जिवें अग लकड़ी नु खा जांदी है। हसद ना करया करो, रशक करया करो। हसद ते रशक च बारीक जी लकीर है। किसी की कोठी वेख के, किसी की कार वेख के, किसी की इज्जत वेख के ये कहना कि एदी कोठी एदे कोल ना रवे मेरे कोल आ जाए, कार एदे कोल ना रवे मेरे कोल आ जाए, एदी इज्जत आबरू लुटी जावे ते इन्नी इज्जत मेरी होवे, इनू हसद कहंदे ने। ते ए कहना इनू देण वालिया इनू दित्ता ही मैनू भी दे, इनू रशक कहंदे ने। उनू कहो तेरी तेरे कोल सलामत रवे, इनू देण वालिया मैनू भी दे, इनू रशक कहंदे ने। हसद ना करो, रशक करो। अल्लाह कोल मंगो, जिन्हें उनू दित्ता वो तेनू भी दे सकदा है। ग्रामी कदर हजरात उन्होंने कैदियों के सीने च हजरत यूसुफ का हसद आ गया, क्योंकि एक वक्त के बादशाह का साकी सी उन शराब पिलान वाला, दूसरों का बबरची रोटियां पकावन वाला। इन दोनों ने बादशाह ने साजिश के नाल जहर देने की कोशिश की, खाने च मिला के साजिश पकड़ी गई। बादशाह ने इन्हों जेल च कैद कर दिता। इन्हों ख्याल आया कि बादशाह के करीबी तो असी हाँ, सानू पुछता ही कोई नहीं, इज्जत सारे यूसुफ की करते हैं, ते होवे ना ते यूसुफ दी इज्जत घटाइए ना। पर वो शम्मा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। नूरे खुदा है कुफर की हरकत पे खंदाजन, फूकों से ये चराग बुझाया ना जाएगा। अल्लाह ने हजरत यूसुफ अला नबी अलैहि सलाम नु खापां दी तबीर दा इलम अता कीता। एक दिन दोनों कैदी सारे कैदियों लेके आए थे। हजरत यूसुफ ने कहने लगे असा भी ख्वाब वेख्या, साडी भी तबीर दसो। फरमा ख्वाब सुनाओ। साकी कहन लगा मैं ख्वाब विच वेख्या कि मैं बादशाह वक्त नूं शराब पिला रहा। आपने फरमा तेरे ख्वाब की तबीर देवे कि तू अपनी नौकरी ते वापस जावेगा। बाबरची कहन लगा कि मैं ख्वाब विच वेख्या कि मैं रोटियां का टोकरा उठा के लैके जा रहा ते परिंदे उहदे च रोटियां खा रहे ने। आपने फरमा तेरे ख्वाब की तबीर देवे कि तेनों फांसी की सजा होगी, तू सूली चढ़ जाएगा। ये दोनों एक दूजे के हाथ हाथ मार के हस पे। सारे कैदियों नूं कहन लगे मैं ख्वाबां दीआं तबीरां दसी जांदा असां ते ख्वाब वेखे ही कोई नहीं। अल्लाह दे नबी यूसुफ अलैहि सलाम ने फरमाया तुसां ख्वाब वेखे ने या नहीं वेखे, होवेगा उवें जिवें मेरे लबां
निकल गया ते कहंदा इनू कदे सानू कहंदो अल्लाह ने साकी दे देन चो हजरत यूसुफ नु बुला ही दिता। 5 साल साकी नु हजरत यूसुफ याद ही ना आए। 7 साल पहले कैद चले, 5 साल बाद चले, 12 साल गुजर गए। 12 साल के बाद वक्त के बादशाह ने एक ख्वाब आया। किसी नजूमी नु ख्वाब दी तबीब ना आवे ते साकी नु हजरत यूसुफ याद आ गए। सुभान अल्लाह, घर जाके जरूर बोलिया जी। ते साकी कहन लगा के बादशाह तू ते ख्वाब वेख्या ते किसी नु तबीर नहीं ना आ रही, तेरी जेल च कैदी ख्वाब ना भी वेख्या होवे तबीर दस देवे ते पूरी हो जाती है। बादशाह साकी नू कह लगा दौड़ के जाते उन्हें बुला के लिया। साकी दोबारा जेल च हजरत यूसुफ नू लैन आया। उन्हें जेड़ा हजरत यूसुफ नू वेख के जुमला बोलिया ना, उस जुमले वास्ते मैं सारा वाकया सुनाया। उन्हें हजरत यूसुफ का चेहरा वेख के केड़ा जुमला बोलिया, पढ़ा कुरान भाई। अल्लाह ने फरमाया साकी हजरत यूसुफ के करीब आया हूं। कहने लगा यूसुफ अय्युहस्सिद्दीक, कहने लगा यूसुफ तू तो सिद्दीक है, तू तो सिद्दीक है। फैसलाबाद वाले पता चल गया सिद्दीक नु कहंदे ने जिदे लबा च जो निकल जाए पूरा हो जाए। मियां मुहम्मद बख्श ने दा तर्जमा जे फरमाया, आ फरमांदे ने सच्चे मर्द सफाई वाले ते जो कुछ कहन जबानों मौला पाक हो ए पक्की खबर असानो। सच्चे मर्द सफा पूरा कर दे। सिद्दीक अकबर का जिक्र करिए। मैं अपने जरा मायने किया जरा तर्जमा किया लफ्ज सिद्दीक मैं वजाहत अर्ज करा। हजरत अलामा मुफ्ती अहमद यार खान नईमी गुजराती रहमतुल्लाह अलैह मिश्कात शरीफ की शरह भी लिखा तफसीर नईमी भी फरमा दें कि जंगे उहद नबी पाक के सहाबी शहीद हो गए। उन्होंने नाम है हजरत मालिक बिन सिनान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। मशहूर सहाबी हजरत अबू सईद खुदरी के वालिद ने जब शाम सहाबा मैदान उहद चो मदीने वाल आए ना तो मदीने के बाद एक छोटी जी बच्ची खड़ी है। जड़ा सहाबी आवे वह बच्ची हजरत मालिक बिन सिनान की बेटी उन्होंने पूछ दी है कि मेरे अबू कितने ने। सहाबा पता सी बाबा शहीद हो गए। कोई सहाबी नहीं दस रहा कि तेरा बाबा कितने ने। अचानक बच्ची ने वेख्या हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की सवारी आ रही। बच्ची सवारी दी मुहारा पकड़ के ना नाल नाल टुरदी टुरदी मदीना की गली तक आ गई। हजरत उमरे फारूक नु पूछ दिए, उमरे फारूक जी मेरे अबू कि आपको पता सी बाबा शहीद हो गए। बच्ची का दिल ना तोड़िया, बच्ची के सिर से शफकत का हाथ रख के फरमावन लगे, बेटी रोवी ना, मेरे पिछे हजरत उस्मान गनी पे आते हैं, उन्होंने को पूछ लो भी बाबा कितने ने। आप चले गए तो बच्ची टुनी टुनी फिर मदीने के बाहर आके खलोगी। हजरत उस्मान गनी का इंतजार करती रही। आप की सवारी आई ना तो मुहारा पकड़ के नाल ना टुरदी बच्ची फिर मदीने की गली तक आ गई। तो कह लगी उस्मान गनी जी मेरे बाबा कितने ने। आपको पता सी बाबा शहीद हो गए। बच्ची का दिल ना तोड़िया, शफकत का सिर से हाथ रख के फरमा लगे, बेटी रोवी ना, तो मेरे पीछे ना हजरत मौला अली पे आते हैं। मौला कायनात को पूछ ले, मौला कायनात सदर बद में वलायत असदुल्लाह الغالب غالب अला غالب हजरत मुश्किल कुशा हजरत मौला अली इब्ने अबी तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हु। उन्होंने को पूछी बाबा किथे ने। आप चले गए थे बच्ची फिर टूटी टूटी मदीने के बाहर मौला अली का इंतजार कर दी थी। आप दी सवारी आई थे बच्ची फिर मुहारा पकड़ के पूछ दी, मौला अली
मेरे अबू कितने ने मौला अली ने पता सी दे बाबा शहीद हो गए बच्ची दा दिल ना तोड़िया शफकत दा हाथ सिर ते रख के फरमा लगे बेटी रोमी ना ते मेरे पीछे हजरत अबू बकर सिद्दीक पे आउंदे ने ओना कोल पूछ लवें के बाबा कितने ने बच्ची फिर टूटी टूटी मदीने दे बाहर आ गई जेड़े वेले सैयदना सिद्दीक अकबर दी सवारी आई ना बच्ची मुहारा पकड़ के पूछने लगी अबू बकर जी मेरे बाबा किथे आप उन्होंने सी पता है दे बाबा शहीद हो गए नहीं सिर दिया धरा के फरमान लगे बेटी रोवी ना तेरे बाबा मेरे पीछे पे आंदे ने इधर सिद्दीक दे लबा जो निकल गया उधर इजराइल रू लेके जा रहे हैं अल्लाह फरमा इजराइल रू वापस ले जाओ अर्ज की थी अल्लाह तेरा कानून बदल जाएगा फरमाया साडा कानून बदलता बदल जाए यार दा यार झूठा नहीं पहना चाहिए जिन्हों समझ आई बोलो सुभान अल्लाह पता चलिया सिद्दीक ओनू कहंदे ने जिदे लवां चो जो निकल जाए मेरे नबी ने फरमाया रब फरमांदा मन कान लिल्लाह कान अल्लाह लहू जेड़ा अल्लाह दा हो जाए अल्लाह ओदा हो जांदा है अल्लाह फरमांदा बंदिया जिवें मैं कहना उवें तू करिया कर फिर जिवें तू आखेगा उवें मैं कर देवांगा पर शर्त है कि पहले वह कर जिवें मैं कहना ओ कर जो मैं कहना फिर जो तू आखेगा मैं कर देवांगा सच्चे मर्द सफाई वाले जो कुछ कहन जुबानों मौला पाक मनेंदा ओहो पक्की खबर या सानू जे जाग दियो ते मैं प्रीत दी एक होर सुना देवा एक कोशिश होर करो उच्चा बोलन वाली जेड़े जेड़ा हाथ नहीं ना चुकदा नाल दा बेली उन्हें सहारा कराओ तो हाथ चाह के बोलो मैं हर तकरीर च वजाहत देना कि मैं हाथ क्यों खड़े कराना यकीन करो तो हाथ खड़ा करने मेरा फायदा कोई नहीं मगर मैं हाथ इस वास्ते खड़े करवाना कि सूरह यासीन च अल्लाह ने फरमाया अल यौमा नख्तिमु अला अफवाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम अल्लाह फरमांदा कयामत नु जुबाना बंद हो जाणगियां हाथ बोलणगे जेडे नौजवान सोशल मीडिया इस्तेमाल कर दे ना तुसी भी मोबाइल जरा सोच समझ के इस्तेमाल करिया करो कयामत नु हत्थां बोलना जे क्यामत नूं जदों अल्लाह तेरे ते मेरे हाथ नूं पुछे ना कि बंदा तेरे नाल की करदा सी ते हाथ कहे या अल्लाह माफ कर दे जो भी करदा सी उंज जदों कमली वाले दा नाम आउंदा सी ना मैं उच्चा हो के सुभान अल्लाह कहंदा सां इस हाथ नूं बख्शिश दा वसीला बना के बोलो सुभान अल्लाह एक दिन हजरत बिलाल हबशी फरमांदे ने रमजान शरीफ दा दिहाड़ा ते मैं सहरी करके ना ते फजर दी अजान पढ़न मस्जिद नबी च आया अजान दा वेला कहंदे ने मेरे ज़ेहन दे मुताबिक हो गया कि मैं देखिया कि फजर दा वेला शुरू हो गया तलूए फजर हो गई आ फरमांदे ने कि मैं अजान पढ़न लगा ते अचानक नबी पाक दे ना ओ जिहड़े हुजरे दी खिड़की मस्जिद नबी च खुलदी सी ओ खिड़की वल मैं वेख्या ते हुजूर हुजरे च ना सहरी पे करदे खाना खा रहे लुकमा मेरे नबी ने अपने लबा के करीब लियांदा ते हजरत बिलाल हबशी कहंदे ने या रसूल अल्लाह ना खाया जे हजूर ना खाया जे फजर का वक्त हो गया ते सहरी का वेला मुक गया ना खायो क्योंकि अल्लाह कुरान मजीद विच फरमा कुलू वशरबू हत्ता यतबयन लकुमुल खैतुल अबयदु मिनल खैतिल असवद मिनल फजर अल्लाह फरमांदा रमजान शरीफ दी रातां च खाओ पियो फजर तक जो ही फजर दा वक्त शुरू हो जाए ये नहीं उड़ीकना कि अजान होवे अजान सुबह तक ना होवेगी तो खांदे रहोगे नहीं जिथे फजर दा वक्त शुरू हो जाए अजान दा भरोसा नहीं करना कि अजान होवेगी तो छोड़ांगा क्योंकि अजान देने वाला सो जाए लेट हो जाए दस मिनट जिथे फजर दा वक्त शुरू हो जाए उथे खाना पीना छोड़ दो अल्लाह फरमाता जब फजर का वक्त शुरू हो जाए सहरी का खत्म हो जाए खाना पीना छोड़ दो हजरत बिलाल हबशी फरमाते ने लुकमा नबी पाक लबा के करीब लिया अर्थ की हजूर सहरी का वेला मुक गया फजर का शुरू मैं अजान पढ़न लगा ना खाया जे नबी पाक ने मशरिक वाल वेख्या तो लुकमा खा लिया हजरत बिलाल ख्याल आया कि मैं अर्ज भी की सहरी का वेला खत्म हो गया फिर खा गया इधर मेरे नबी दूसरा लुकमा उठाया हजरत बिलाल कहते ने मैं मशरिक वाल वेख्या मैंने लो जी लगी कि फजर का वेला हो गया
अर्ज की थी, या रसूल अल्लाह ना खायो फजर दा वेला हो गया। नबी पाक मशरिक वल वेख के फिर खा लिया। इधर तीस बार लुकमा नबी पाक लबा दे करीब लियांदा ते हजरत बिलाल हबशी ते तड़प के कंदरे कमली वालिया अल्लाह दी कसम है वेला मुक गया जे। जदो बिलाल हबशी अल्लाह दी कसम उठाई ना, मेरे नबी लुकमा खादा भी नहीं, हजूर ने ना रख दिता ते मशरिक वल भी नहीं वेख्या। पुछन वाले अर्ज की थी, यार सुन अल्लाह, दो बारी बिलाल ने अर्ज की थी कि सहरी दा वेला हो गया है, तुसा मशरिक वल वेख के लुकमा खा लिया। तीसरी बार जब बिलाल ने अल्लाह की कसम उठाई, तुसा मशरिक वाल भी नहीं वेख्या, लुकमा भी नहीं खादा, तो लुकमा भी रख दिता, वजह की है? औलाद वाली ने परमा जदू बिलाल ने आख्या फजर दा वेला हो गया है, मैं अपनी नबूवत दी निगाह नाल सूरज वल वेख्या, सूरज अजे फजर दे मुकाम ते नहीं आया, मैं लुकमा खा लिया। जदू तीसरी बार बिलाल ने अल्लाह दी कसम उठा लई, फजर दा वेला अजे भी नहीं आया, पर अल्लाह ने परमा फरिश्तो जल्दी करो, सूरज दियां तनाबा खिंच के फजर ते लै जाओ। अर्ज की अल्लाह अजे फजर का बेला ही नहीं आया, अल्लाह ने फरमाया बेला वेखा के बिलाल हूं मैं वेला वेखा के बिलाल वाल वेखा। पता चलिया इन्हों के लबां चो जो निकल जाए, भाई जो निकल जाए अल्लाह वो ही पूरा फरमा दें। हुम्मा यशाउना इंदा रब्बिहिम, अल्लाह फरमांदा ए अपने रब को जो चाहन इन्हों का रब उन्होंने वो ही दे दें। भाई जो चाहन मंगन नहीं, जो चाहन अजे दिल च इरादा ही करन। मैं अक्सर सुना ना इंडिया दे विच एक शहर अहमदाबाद, उत्थे कल्ला दे वली ने हजरत कुतुब आलम रहमतुल्लाह अलैह शरीफ दे सादात खानदान चुने, फजर दी नमाज पढ़ने वास्ते ना तहज्जुद पढ़ने वास्ते आप वुजू करके ते मस्जिद वाले जा रहे थे, अंधेरे च गली च किसी चीज नाल ठोकर लगी ते आप डिगदे डिगदे बच गए, उठ के ते अंधेरे च उस चीज नूं हाथ लगाया ते सख्त महसूस हुई, अपने आप नूं फरमाते ने होरे लकड़ी है, होरे पत्थर है, होरे लोया, फरमाते ने होरे की इतना फरमा के आप जदू चले गए ना, फजर की नमाज पढ़ के जो लोग वापस आए तो दिन चढ़िया तो लोगों वेख्या उस चीज़ के एक पासे पत्थर है, एक पासे लकड़ी है, एक पासे लोया है, एक पासे वेख के लोग कहते हैं होरे की। मैं किताबा च पढ़िया कि अज भी वो चीज़ आपके मज़ारे अकदस से मौजूद है। अंग्रेज जो बदे संगीत के काबिज होए तो उस चीज़ को कट के यूरोप की लैबोरेटरी च भेजा, जो रिपोर्ट आई तो उत्ते लिखा सी कि एक पासे लोया है, एक पासे लकड़ी, एक पासे पत्थर, एक पासे होरे की है। जो कुछ कहन जुबान हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर रहमतुल्लाह चिश्तियां दा इमाम पाक पतन दा दूला इस तरह करके बैठे तो मिलन आए आप दे बेली हज़रत ख्वाजा बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी। ये यार सन ना अल्लाह मुहम्मद चार यार, हाजी ख्वाजा कुतुब फरीद, ये जड़े चार यार सन उन्होंने दो ये सन, एक हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर ते हज़रत ख्वाजा बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी। हज़रत ख्वाजा बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी बाबा फरीद नूं कहंदे ने फरीद ये वलायत दे किहड़े मरतबे ते पहुंचे हो? ते बाबा फरीद फरमावन लगे आ जिहड़ी कुर्सी ते तुसीं बैठे हो ना, ये कुर्सी नूं मैं आखां ना उड, आप दे लब्बां चों इन्ना निकलिया ते कुर्सी उड पई। हज़रत ख्वाजा बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी उपर जा कहंदे ने हज़ूर मैनूं ते नीचे उतारो, ते बाबा फरीद फरमांदे ने नीचे आ अजे मैं कदों आख्या उड। भाई जो कुछ कहन ज़ुबान नूं, जिन्हां दी यारी मालक ना लग जाए फिर उन्हां दे लब्बां चों जो निकल जावे। सिद्दीक उहनूं कहंदे ने जिहदे लब्बां चों जो निकल जावे रब उही कर देवे। तज़किरा असां छेड़ना अज सिद्दीक अकबर दा, जिहदियां शानां रब कुरान च बयान करे। ग्रामी कदर हजरात हजरत सिद्दीक अकबर जो जवान होए ना, ते आपने तिजारत का कारोबार शुरू किया, आप एक दिन तिजारत करने वास्ते मुल्क शाम काफिला लेके जा रहे,
अचानक रस्ते जंगल ते जंगल आंधी तूफान ते बारिश आ गई रात दे वेख अपने गुलाम नु बुला के फरमावन लगे वेख जंगल दे किनारे किधरे को रात गुजारन दी जगह मिल जाए। गुलाम ने अर्ज की हुजूर मैं देख के आया कि जंगल के किनारे ते एक ईसाइयां दा गिरजा है इबादत खाना है माबद कनीसा कह लो कलीसा कह लो। कह लगा कि हुजूर अगर इजाजत होवे ते रात गुजारन दी इजाजत लेके आवां। फरमा चल दोवें इकट्ठे चलने। दरवाजा खड़काया अधी रात वेले को गुलाम बाहर आया। आपने फरमाया कि असीं मुसाफिर हां ते आंधी तूफान आ गए जंगल च रात दा वक्त थी रात गुजारना चाहते। उस गुलाम ने आख्या कि अंदर जिहड़ा पादरी इबादत पिया करदा उहदी 400 साल उम्र है बुहीरा राहब उहदा नाम है। कहन लगा कि अज तक उहने कदे सिर गिरजे च किसे नूं रात नहीं गुजारन दित्ती क्योंकि एक बार एक मुसाफिर ने रात गुजारी सी। उस मुसाफिर ने रात नूं गुनाह कीता उहदे गुनाह दी नहूसत दी वजह तों पादरी दी इबादत च खलल आया। उस रात तों बाद इहने कदे किसे मुसाफिर नूं रात गुजारन दी इजाजत नहीं दित्ती तुसीं जा सकदे हो। हज़रत सिद्दीक़ अकबर फरमावन लगे मैं ते टुर चलिया पर पादरी नूं मेरा एक पैगाम जरूर देवी। उन्हें कहीं कि आने वाला पूछ के गया है कि तेरे कोल को गारंटी है कि आने वाले गुनाह करके जाना। इतना फरमा के आप जंगल पर टुर पे गुलाम दरवाजा बंद करके जो अंदर गया ते पादरी इबादत कर रहा। मैं पढ़िया कि वो इतना ज़ईफ़ हो चुके हैं कि उनकी अखां दी भावां उनकी अखां ते डिग पईआं इबादत करता। अपने गुलाम नूं पुछदा अद्धी रात वेले बाहर कौन सी। उन्हें आख्या को मुसाफिर आया ते मैं रात गुजारन की इजाजत नहीं दिती तो वो जानदा कह के गया है कि ये पादरी नूं पुछी कि तेरे को गारंटी है कि आने वाले गुनाह ही करके जाना है। उस पादरी ने अपन अखा दिया भावों नूं इस तरह पकड़ के उठा के अख खोल के गुलाम नूं कहिंदा दौड़ के जा तेनूं पुछ के आ तेरा नाम की है। गुलाम दौड़िया जंगल वाल। हज़रत सिद्दीक़ अकबर नूं कहण लगा जान वाले मेरा पादरी ते मालिक पे पुछदा तेरा नाम की है। आपने फरमाया मां ने ते नाम अब्दुल्ला रखे है उंज लोग मैनू अबू बकर कहंदे ने ए मेरी कुनियत है। अंदर आके ने जद पादरी नु दसया ते पादरी कहन लगा फिर जा ते उनु पुछ के आ के तू किथों आया। आपने फरमाया कि नु जा के दस मैं मक्का शहर दा रहण वाला। इन अव्वल बैती मुदिया लिलनास लल्लजी बि बक्का मुबारक बहुदल लिलआलमीन। पादरी कह लगा फिर जा ते उन्हें पूछ के आ कि ओ मक्का जेड़ा दो पहाड़ा दे दरमियान है। आपने फरमा हाँ मैं उस मक्के दे रहने वाला। पादरी कह लगा फिर जा ते उन्हें पूछ के आ चलिया किथे वे। आपने फरमा मैं मुल्क शाम तिजारत ले जा रहा। पादरी अपने गुलाम नूं कह लगा दौड़ के जा ते उन्हें बुला के लेके आ। जड़े वेले सैयदना सिद्दीक अकबर उस गिरजे दे अंदर आए पादरी कह लगा उन वाले तेरा नाम की है। फरमाया मां ने अब्दुल्ला रखे है लोग अबू बकर कहंदे ने। कह लगा किथे दे रहन वाला है। फरमाया मां मक्के दे रहन वाला है। ओ मक्का जड़ा दो पहाड़ा दे दरमियान है। फरमाया किथे चलिया है। आपने फरमाया मैं मुल्के शाम जा रहा हूं। ओ पादरी ने के पुराने जे संदूक जो पुरानी जी किताब खोली कदे किताब दे भर के वेखदा है कदे सिद्दीक दा चेहरा वेखदा है। कह लगा तू ते ओ ही लगना है। फरमाया बाबा मैं कौन लगना। कह लगा जे नाराज ना हो मैं एक आखरी निशानी वफा दे। फरमाया दस बाबा की वेखना है। कह लगा जरा अपने पैर तू कपड़ा हटाया। आज आपने पेट तो कपड़ा हटाया पेट उते दिल दा निशान वेखिया। पादरी दी चीख निकल गई। कह लगा तू पियो है। फरमाया बाबा मैं कौन। कह लगा एक आखरी सवाल दा जवाब दे। फरमाया बाबा दस की पूछना है। कह लगा झूठ तू कदे बोलिया नहीं मैनू सच दसी तेरा यार कोई मुहम्मद भी है। बोलिया जा सुभान अल्लाह। कह लगा तेरा यार को मुहम्मद भी है। हजरत सिद्दीक अकबर बड़ी हैरत ने वेख के फरमा लगे बाबा तू मेनू किवें जानना है ते मेरे यार नू किवें जानना है। कहन लगा उंज तेरा यार कोई है ना। फरमा हाँ मेरे बचपन दा यार है। कुरैशिया दे सरदार दा बेटा ते काबे दे मतवली दा पोता। सूरत भी सोहनी ते सीरत भी सोहनी।
तू मैनू मेरे यार नू किवें जानदा। बाबा कहन लगा अबू बकर तेनू कौन नहीं जानदा, कौन जना तेनू नहीं जानदा। कहन लगा अबू बकर याद रखी अल्लाह ने आसमान तू जमीन ते जिनिया भी किताबा नाजल कीतिया ने उन्हां किताबा दे अंदर जिते जिते मुहम्मद दा नाम लिखिया है नाल तेरा नाम लिखिया। हर आसमानी किताब दे अंदर हुण मेरा दिल करदा मैं थोड़ा जा कुरान पढ़ा। मैं जिथे गल लै आया इथों ते मैं हुण दलील कुरान चो पेश करां बैठा कि पिछलियां किताबां च इंजील होवे तौरात होवे ज़बूर होवे विच मेरे नबी दा नाम लिखिया सी। इस गल उते मैं दलील कुरान चो पेश करां। आखो सुभान अल्लाह ते पढ़िए कुरान भाई। मैं बार बार अर्ज कर रहा सुभान अल्लाह। बोलो भाई अब्दुस्तार साहब मेरे वाल वेखदे ने पाकिस्तान का कोई शहर नहीं जिथे एक शायद ना गए होवन मेरे पिछे पिछे रिकॉर्डिंग करने वास्ते। आ वेखो ना ये उमैर बच्चा बैठा है ये गुजरांवाले तो दूर अगे अलीपुर चट्ठा ये उथे दे रहन वाले। इन्हें भी चैनल बनाए ये भी माशाला एड्डी दूर का गुजरांवाले तो अगे का सफ़र करके रिकॉर्डिंग करना आया है। ये बच्चा का नाँ ने यह सरगोदे का बेरा शरीफ का यह भी रिकॉर्डिंग वास्ते आए। ये माशाला बाबर साहब ने यह फैसला बाद इन्हें भी चैनल बनाया। ये भाईजान इन्ने कैमरे वेखो लगे ने ई एस टी वी वाले का भी लगे। ये चूंकि हर शहर च रोज़ाना रिकॉर्डिंग करने वास्ते जाते हैं इन्हें चैनल अपने अपने बनाए ने हजूर के जिक्र वास्ते। तो इन्हें मैंने लामा देना है कि हर शहर से जाते हो तो इन्नी सुभान अल्लाह कराते हो मेरे पिंड वाले थोड़े को बोल देंगे। ये हुण तुहाडी भी इज्जत का मामला है। रोंद ना मारो तो उच्चा बोलो सुभान अल्लाह। रोंद का तो तुहानू पता ही किनू कहिंदे ने है ना। मैं दसना हुंदा कि मैं रहीम यार खां गया तो मैं आख्या रोंद ना मारो। वो एक दूसरे को पुछण लग पे रोंद की हुंदा है तो तुहानू तो पता है फैसलाबादियां नू तुसीं मारदे रहिंदे हो हैं तो लिहाजा रोंद ना मारो तो उच्चा बोलो सुभान अल्लाह। अल्लाह ने रिजा फरमाया अल्लज़ीना यत्तबियून रसूल नबी अल उम्मी जल्लदी यजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम फित्तौराति वल इंजील। दूसरे मुकाम पे अल्लाह ने फरमाया वकानु मिन कबल यस्तफ्तिहून अलल्लज़ीन कफरू फलम्मा जाअहुम अल्लाह ने फरमाया यहूदियो ते ईसाइयो ए ओ ही नबी आया है ओ ही नबी जिदा जिक्र तो रात इंजील च पढ़ दे सो। अल्लाह फरमांदा मेरे यार दे नां दे वसीले पा के दुआवां कबूल करांदे रहे हो हूँ यार आ गया तो पहचानते ही नहीं। अल्लाह फरमाता फलाना तुल्लाह अलल काफिरीन लानत होवे उन्हां ते जिहड़े मेरे यार नूं पहचानते ही नहीं। अल्लाह फरमाता मेरे यार दे आवन तो पहले मेरे यार दे वसीले पा के फतह मंगते रहे हो दुआवां कबूल कराते रहे हो ते फलम्मा जा अहुम्मा अरफू कफरू भी पहचानते नहीं तो कुफर कर दो मेरे यार दा। अल्लाह फरमाता फलाना तुल्लाह अलल काफिरीन पता चलिया पिछलियां किताबां च मेरे नबी दा नाम है सी। पादरी कहन लगा जिथे जिथे नबी का नाम लिखे अबू बकर नाल तेरा नाम लिखे है। पुछो ग्यासी साहब ए दलील कि नबी का तो है तो सिद्दीक का कि मैं पूरी तकरीर कर देव करीम के जोड़े का सदका। पर एक ही नुकता सुना देव अल्लाह ने कुरान च फरमाया मुहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माहू। अल्लाह फरमाता मुहम्मद अल्लाह के रसूल ने वल्लज़ीना माहू तो वह जो नबी के नाल ने। उलमा फरमाते ने कि वल्लज़ीना माहू तो मुराद हजरत अबू बकर सिद्दीक ने। अल्लाह फरमाता वो जो नबी दे नाल है। अच्छा वो बचपन च भी नबी दे नाल है जवानी च भी नबी दे। अच्छा जो नाल है वह बोले जवानी च भी नबी दे बड़ेपे च भी नबी दे मक्के च भी नबी दे मदीने च भी नबी दे यकीन करो वो गली च भी नबी दे बाजार च भी नबी दे गार च भी नबी दे अज भी जाके मदीने वेख लो मिजार बिच भी नबी दे इंज
ਦਾ ਨਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਕਿ ਤੁਰਾਤ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ, ਇੰਜੀਲ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ, ਜ਼ਬੂਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ, ਮੁੱਖ ਦੀ ਮੁਕਾ ਦੇਵਾਂ ਉੱਤੇ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਤੇ ਹੋਰ ਮੁੱਖ ਦੀ ਮੁਕਾ ਦੇਵਾਂ, ਉਂਝ ਤੇ ਨਬੀ ਦਾ ਸਾਇਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਸਾਇਆ ਬਣ ਕੇ ਨਾਲ ਟੁਰੇਦਾ ਰਿਹਾ ਉਹਨੂੰ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਉਹਨੂੰ ਸਿੱਦੀਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਹਾ। ਅਬੂ ਬਕਰ ਅਬੂ ਬਕਰ ਉੱਚਾ ਬੋਲੋ ਸਾਰੇ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਸਿੱਦੀਕ ਹਮਾਰਾ, ਸਿੱਦੀਕ ਹਮਾਰਾ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਪਾਦਰੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਤੂੰ ਕਿੱਥੇ ਨਹੀਂ, ਤੈਨੂੰ ਕੌਣ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਬੈਠੇ ਤੇ ਅਚਾਨਕ ਜਬਰੀਲ ਬੈਠੇ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਆਏ, ਇਹ ਇੰਝ ਕਰਕੇ ਨਾ ਸਿੱਦੀਕ ਵੱਲ ਵੇਖ ਕੇ ਤੇ ਜਬਰੀਲ ਅਮੀਨ ਉੱਠ ਕੇ ਖਲੋ ਗਏ ਤੇ ਇੰਝ ਹੱਥ ਬੰਨ ਲਏ। ਜਦੋਂ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਬੈਠੇ ਰਹਿਣਾ ਜਬਰੀਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਟੁਰ ਗਏ ਤੇ ਜਬਰੀਲ ਬੈਠ ਕੇ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਇਆ ਜਬਰੀਲ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਜਦੋਂ ਸਿੱਦੀਕ ਆਵੇ ਤੂੰ ਉੱਠ ਕੇ ਖਲੋ ਜਾਂਦਾ। ਇਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ? ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ, ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਇੱਕ ਬੜੀ ਲੰਬੀ ਕਹਾਣੀ ਹੈ। ਸੈਯਦ ਆਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾ ਸੁਣਾਓ ਨਾ, ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ, ਜਦੋਂ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਬਣਾ ਕੇ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਨਾ, ਉਸ ਜਦੂਰ ਲਈ ਆਦਮ ਸਜਦਾ ਕਰੋ ਆਦਮ ਨੂੰ, ਤੇ ਜਬਰੀਲ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਵੀ ਸੋਚੀ ਪੈ ਗਿਆ, ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਵੀ ਸੋਚੀ ਪੈ ਗਏ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸਜਦਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਤਾਂ ਅੱਲਾਹ ਸਾਨੂੰ ਆਜ਼ਮਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਵੇਖਾਂ ਭਲਾ ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਇਲਾਵਾ ਗੈਰ ਨੂੰ ਸਜਦਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਜੇ ਕਰ ਲਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਮਾਰੇ ਗਏ, ਤੇ ਜੇ ਨਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਹੁਕਮ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਿਆ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਸੋਚੀ ਪੈ ਗਏ ਸਜਦਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਜਬਰੀਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਚਾਨਕ ਮੇਰੀ ਨਿਗਾਹ ਉੱਠੀ ਤੇ ਉਹ ਅਰਸ਼ ਦੇ ਨੀਚੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸਬਜ਼ ਰੰਗ ਦਾ ਗੁੰਬਦ ਦੇਖਿਆ। ਉਸ ਗੁੰਬਦ ਦੇ ਹਰ ਤਰਫ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਅਬੂ ਬਕਰ, ਸਫੇਦ ਰੰਗ ਦਾ ਗੁੰਬਦ, ਉਹਦੇ ਹਰ ਤਰਫ ਲਿਖਿਆ ਅਬੂ ਬਕਰ ਅਬੂ ਬਕਰ ਅਬੂ ਬਕਰ ਅਬੂ ਬਕਰ ਅਬੂ ਬਕਰ ਅਬੂ ਬਕਰ। ਉਸ ਗੁੰਬਦ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਨੂੰ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਕੀ ਆਈ? ਜਬਰੀਲ ਸਜਦਾ ਕਰ, ਸਜਦਾ ਕਰ। ਜਬਰੀਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਐਸੀ ਸਿੱਦੀਕ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਹੈਬਤ ਮੇਰੇ ਤੇ ਛਾ ਗਈ ਕਿ ਮੈਂ ਫੌਰਨ ਸਜਦੇ 'ਚ ਗਿਰ ਗਿਆ। ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਵੇਖ ਕੇ ਸਾਰੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਆਦਮ ਨੂੰ ਸਜਦਾ ਕੀਤਾ। ਉਹ ਦਿਨ ਗਿਆ ਤੇ ਅੱਜ ਦਾ ਆਇਆ। ਐਸੀ ਸਿੱਦੀਕ ਦੀ ਹੈਬਤ ਹੈ ਮੇਰੇ ਤੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਵੇ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਅਦਬ ਚੁੱਟ ਕੇ ਖਲੋ ਜਾਂਦਾ। ਬਈ ਸਿੱਦੀਕ ਕੋਈ ਅੱਜ ਦਾ ਹੈ? ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਨਬੀ ਉੱਥੇ ਉੱਥੇ ਸਿੱਦੀਕ। ਗੱਲ ਸੁਣਾ ਦੇਵਾਂ ਇੱਕ, ਅੱਜ ਤਕਰੀਰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਲੰਬੀ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ ਯਾਰ, ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਵੀ ਰਾਂਝਾ ਨਾਲ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰ ਜਾਊਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਤੇ ਨਕਸ਼ਬੰਦੀ ਮੁਜੱਦਦੀ ਹਾਂ ਨਾ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੇ ਆਪਣੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਸਾਈਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਨਾ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਹਜ਼ਰਤ ਨੂਹ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ 950 ਸਾਲ ਤਬਲੀਗ ਫਰਮਾਈ। ਕਿੰਨੇ? 950 ਸਾਲ। ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਰਾਤ ਨੂੰ ਵੀ ਤਬਲੀਗ ਕਰਦੇ ਸਨ ਅਤੇ ਦਿਨ ਨੂੰ ਵੀ। 950 ਸਾਲ ਤਬਲੀਗ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਨਬੀ ਨੂੰ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਦੇਖਾਂ ਮੇਰੇ ਉਮਤੀ ਕਿੰਨੇ ਬਣੇ ਨੇ। ਗਿਣਤੀ ਕੀਤੀ ਤੇ 80 ਉਮਤੀ। ਕਿੰਨੇ? 40 ਮਰਦ, 40 ਔਰਤਾਂ, 8 ਘਰ ਦੇ ਅਫਰਾਦ ਤੇ 72 ਦੀਗਰ ਲੋਕ। 950 ਤੇ 80 ਉਮਤੀ। ਫਿਰ ਵਾਹ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ, ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਤਬਲੀਗ ਤੂੰ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਦਿਨ 120 ਸਫ਼ਾ ਹੋਣਗੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਉਮਤਾਂ ਦੀਆਂ, ਮਸ਼ਰਕ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਮਗਰਿਬ ਤੱਕ 1 ਸਫ਼ ਹੋਵੇਗੀ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹਨਾਂ 120 ਸਫ਼ਾ ਵਿੱਚੋਂ 80 ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਗੁਲਾਮਾਂ ਦੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ। 1,23,999 ਕਮੋ ਬੇਸ਼ ਅੰਬੀਆ ਕਰਾਮ ਅਲੈਹਿਮ ਸਲਾਮ ਦੇ ਉਮਤੀਆਂ ਦੀਆਂ 40 ਸਫ਼ਾ, 80 ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਨੌਕਰਾਂ ਦੀਆਂ। ਇਹ ਤਬਲੀਗ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ? ਕਿ ਅੱਜ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਕੋਈ ਖਿੱਤਾ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਦਾ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਨਾਮ ਨਾ ਗੂੰਜਦਾ ਹੋਵੇ? ਉੱਥੇ 950 ਸਾਲ ਤਬਲੀਗ ਅਤੇ 80, ਇੱਥੇ ਮੁਕਾਮੇ ਤਨਈਮ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਸਾਹਬਾਂ ਨੇ 80 ਕਾਫਿਰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਾਰ 'ਚ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਕੈਦ ਕਰਕੇ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਬਾਰਗਹ 'ਚ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਹਜ਼ੂਰ ਫੈਸਲਾ ਕਰੋ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦਿਓ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾਓ ਮਾਫ਼ ਕੀਤਾ। ਉਹ ਸਾਰੇ ਕਾਫਿਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਾਨ ਜੋਗਾ ਛੱਡਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜੇ, ਕਲਮਾ ਪੜਾਓ। ਉਹ ਯਾਰ ਉੱਥੇ 950 ਸਾਲ ਦੀ ਤਬਲੀਗ ਅਤੇ 80,
हजरत जी इथे एक माफी ते सी तेरी तबलीग ते किरदार तो सदके माइया अल्लाह दे नबी हजरत नूह अलैहि सलाम नु जलाल आ गया कि ना काफिर मेरे 950 साल की कदर ही नहीं की थी। रब दे नबी अज हाथ उठाए ते एक दुआए जरर की थी जिन्हों बद दुआ कह दुआए जरर वो की थी पढ़िए कुरान फिर यार उचा बोलो सुभान अल्लाह मैनू पता मस्त हो गयो पर शेख साहिब फरमाते ने ऊट मस्तिया हो एक मन की बजाय दो मन पार चुकता है इश्क रसूल की मस्ती ची बोली जो सुभान अल्लाह अल्लाह दे नबी ने अर्ज की थी रब ला तज़र अल अर्द मिन अल काफिरीन दयारा इन्नक इन तज़र युदिल्लु इबादक वला यलिदु इल्ला फाजिरन मारोगे अल्लाह ने पर मैं सलाब दा अज़ाब आवेगा पानी दा अज़ाब आवेगा सारी कायनात गर्क हो जाएगी डूब जाएगी डूब के मर जाएंगे सब कुछ भी बाकी नहीं रहेगा। अल्लाह के नबी को ख्याल आया मैं 950 साल 80 बनाए ने इन्हों का की बनेगा। अल्लाह ने फरमाया कि कश्ती बना लो 3 मंजिला कश्ती बनाओ तो आ जड़े 80 तुहाडे ना इन्हों कश्ती च बिठा लो बचेगा वह जड़ा तेरी कश्ती च होगा। अल्लाह के नबी हजरत हूद अलैहि सलाम की कौम से जो अजाब आया तो आंधी का तूफान का अजाब अजाब आया हवा का। अल्लाह के नबी अर्ज की अल्लाह सारे मर जाने ने ते आ जड़े मेरे ने अल्लाह पर मैं इन्हों खड़ा करके ना इन्हों के इर्द गिर्द एक लकीर इस तरह करके दायरे जमीन से लगा दो दायरे चो निकले कोई ना रब के नबी पर मैं दायरे चो ना कोई निकले जड़ा निकलिया मर जाएगा। आंधी का तूफान से अजाब आ गया इतनी तेज हवा चली कि काफिर हवा च उड़ के पहाड़ ना टकरा के टुकड़े टुकड़े हो गए पर वो जेड़े रब दे नबी दे दायरे दे विच खड़े ना वो इस तरह करके ना शाजी ते अपने मथे दा पसीना पेशाब कर दे समझदार बैठे हो इन्नी तेज आंधी चली कि लोग पहाड़ न टकरा के उड़ के पहाड़ न टकरा के टुकड़े हो गए मगर इतनी तेज हवा रब दे नबी दे लकीर दे विच ते दायरे दे विच खलोतियां दे मथे दा पसीना ना सुका सकी असी एवें नहीं दाता साहब जांदे सानू पता है बचदा ओ ये जिहड़ा इन्हां दे दायरे दे विच आ जांदा है असी एवें नहीं दाता साहब जांदे बचदा होवे जिहड़ा इन्हां अल्लाह वालियां दे दायरे च आ जाए। अल्लाह दे नबी ने हुण कश्ती बनानी सी आपने सारा दिन तख्ते ते फट्टे जोड़ने उस लकड़ी नु कीड़ा लग गया दीमक लग गई स्योंक कीड़ा लकड़ी नु जड़ा फर्नीचर नु लग जांदे उन्हें फट्टे खा जाने तख्ते खा जाने। एक दिन अल्लाह दे नबी नु ख्याल आया मैं तख्ते जोड़ना कीड़े खा जांदे ने ते या अल्लाह कदों कश्ती बनेगी ते कदों अजाब आवेगा ते अजाब दे दिन भी नेड़े ते या अल्लाह कश्ती बनानी 3 मंजिला एक कीड़े फट्टे खा जांदे ने। अल्लाह ने फरमाया हजरत नूह अलैहि सलाम नु कि इंज करो इन तख्तियां उत्ते कायनात के 4 अजीम लोगों के नाम लिख दियो। अर्ज की या अल्लाह की लिखा अल्लाह ने रिजा फरमाया इन ते लिखो अबू बकर सिद्दीक इन ते लिखो उमर फारूक उस्मान गनी मौला अली। अर्ज की या अल्लाह 4 कौन ने फरमाया मेरे यार दे यार ने अल्लाह दे नबी जमा यारा दा नाम लिखिया कश्ती बन गई उम्मा दा बेड़ा पार हो गया पता लग गया जे नबी दे यारा दे सदके उस उम्मा दा बेड़ा पार हो सकदा है ते इस उम्मा दा भी बेड़ा पार हो सकदा है एदा पता चल गया नबी दे यारा दा नाम लिखिया ते तख्ते कीड़िया तो बच जांदे ने नबी दे दीवानिया कफन दे नबी दे यारा दा नाम लिख के ले कबर दे कीड़ियां तू बच जाएगा। नबी दे सोने नहीं कोई दिसदा चारा वर्गा ना को
कोई होया ते ना कोई होसी, एना ताबे तारा वर्गा ना इस धरती पैदा कीता, एना जान निसारा वर्गा आजम शान सिद्दीक की पुछना इको यार हदारा। गली गली नगर नगर अबू बकर अबू, गली गली नगर नगर। ए हुण मैं अपने अंदाज़ च पढ़ा, चलो फिर कदे सही तुसीं नहीं बोले सदके जावां तुहाडी ठंडी जी सुभान अल्लाह, तो एडा ठंडा मौसम ते एडी ठंडी सुभान अल्लाह है। इश्के रसूल दी गर्मी पैदा करो तो उच्चा जो बोलो सुभान अल्लाह। आदम चिश्ती मरहूम ने ते गल ही मुका दीती ना, आदम मरहूम ने आखिया चारे यार नबी दे आशिक, कोई दिसे आए ना चारा परगा ना इस धरती पैदा कीता, इन जान निसारा परगा ना कोई होया ते ना कोई हो सी, इन चौआ यारा परगा आजम शान सिद्दीक किदासा कि कोई यार हजारा परगा। आदम शान सिद्दीक की दसा इको यार हजारा वर्गा। तो मैं ये दलील अर्ज की कि उस पादरी ने आख्या कि आसमानी किताबा च मुहम्मद के नाम नाल तेरा नाम लिखे, पता चलिया हजरत नूह अलैहि सलाम के दौर विच भी अबू बकर दा नाम है। एक दिन अंगूठी उतार के मेरे नबी हजरत सिद्दीक अकबर ने दी, फरमा अबू बकर मेरी अंगूठी लै जाओ, इस नग उ ना मेरे रब का नाम लिखवा के लिया। अंगूठी पहनना नबी पाक की सुन्नत इस उंगली विच, ठीक है जी, मगर एक अंगूठी वो भी चांदी दी, किसी होर धातु की नहीं, तांबा सोना लोहा बिल्कुल नहीं, एक अंगूठी वो भी चांदी दी, वो भी साढ़े चार माशे सने नग, ठीक है, नग समेत इतना वजन हो, दो अंगूठियां भी एक यानी इतने वजन च दो अंगूठियां भी नहीं पहन सकते, पहननी भी एक, ये शरीयत दा कायदा। आ जिहड़े दोस्त पूरे हत्थां उत्ते अंगूठियां पहन लैंदे ने लोहे दे कड़े, नबी पाक ने फरमाया कि ये दोज़खियां दा लिबास है। आ कई बेली कहंदे ना कि ओ दोज़खियां दा जेवर है ना भाई, ये लोहे दे तांबे दे पित्तल दे कड़े पहनना दोज़खियां दा जेवर है। ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਮੈਂ ਗਿਆ ਸਾ ਜੀ ਹਜ਼ਰਤ ਸ਼ਾਹ ਸ਼ਮਸ ਤਬਰੇਜ਼, ਮੈਂ ਉੱਥੋਂ ਕੜਾ ਲਿਆਇਆ, ਮੈਂ ਸੁਲਤਾਨਪੁਰ ਲਿਆ ਗਿਆ ਸਾ, ਤਾਂ ਇਹ ਮੈਂ ਅੰਗੂਠੀਆਂ ਉੱਥੋਂ ਲਿਆਂਦੀਆਂ ਜੀ, ਮੈਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਬਰਕਤ ਲਈ ਪਾਈਆਂ। ਜਿਹੜੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਤੋਂ ਤੂੰ ਕੜਾ ਲਿਆਂਦਾ ਉਸ ਬਾਬੇ ਕਦੇ ਕੜਾ ਪਾਇਆ ਸੀ? ਉਹ ਕਰ ਜੋ ਉਸ ਬਾਬੇ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਉਹ ਬਾਬੇ ਤੇ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕੀਤੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ, ਉਹ ਕਰਨਾ ਇਹ ਬਰਕਤ, ਬਰਕਤ ਨਬੀ ਦੀ ਸੁਨਤ ਚ। ਇਹ ਕੜੇ ਵੇਚਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਹੋਰੇ ਕਿ 8-10 ਕੜੇ ਪਾਵਾਂਗੇ ਤੇ ਫਿਰ ਤੈਨੂੰ ਬਰਕਤ ਮਿਲਣੀ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਬਰਕਤ ਨਬੀ ਦੀ ਸੁਨਤ ਵਿੱਚ। ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਮੁਜੱਦਦ ਪਾਕ ਫਰਮਾਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਵੀ ਨਬੀ ਦੀ ਇੱਕ ਸੁਨਤ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰੇ, ਤਾਜ਼ਾ ਕਰੇ, ਸੁਨਤ 'ਤੇ ਅਮਲ ਕਰੇ, ਰੱਬ ਨੂੰ 100 ਸ਼ਹੀਦ ਦਾ ਸਵਾਬ ਅਤਾ ਕਰਦਾ। ਹੱਤਾ ਕਿ ਆਹ ਫਰਮਾਦੇ ਨੇ, ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸਜਦਾ ਕਰਕੇ ਉੱਠਦਾ ਨਾ, ਇਹਨੂੰ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ 'ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਲਸਾ, ਦੋ ਸਜਦਿਆਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਜਿਹੜਾ ਬੈਠੀਦਾ ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਜਲਸਾ। ਅਸੀਂ ਸਜਦਾ ਕਰਨੇ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ, ਇੱਕ ਸਜਦਾ ਕੀਤਾ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੈਠਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਦੁਬਾਰਾ ਸਜਦਾ ਦੂਸਰਾ, ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਸਜਦੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਇਤਨੀ ਦੇਰ ਬੈਠੋ ਕਿ ਕਮਰ ਵੀ ਸਿੱਧੀ ਹੋ ਜਾਏ ਔਰ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਇੱਕ ਮਰਤਬਾ ਉਨੀ ਦੇਰ 'ਚ ਬੰਦਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਜਾਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਪੜ੍ਹ ਸਕੇ, ਇਤਨੀ ਦੇਰ ਬੈਠੋ ਫਿਰ ਦੂਸਰਾ ਸਜਦਾ ਕਰੋ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਰਕੂ ਅਤੇ ਸਜਦੇ ਸਹੀ ਨਾ ਕਰੇ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਕਰੇ ਉਹ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਚੋਰ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਮੁਜੱਦਦ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਦੋ ਸਜਦਿਆਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਨਬੀ ਦੀ ਸੁਨਤ ਸਮਝ ਕੇ ਜਲਸੇ ਤੇ ਸਕੂਨ ਨਾਲ ਬੈਠ ਜਾਵੇ, ਅੱਲਾ ਉਹਨੂੰ ਵੀ 100 ਸ਼ਹੀਦ ਦਾ ਸਵਾਬ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇਵੇ। ਇੰਨੀ ਬਰਕਤ ਹੈ ਨਬੀ ਦੀ ਸੁਨਤ ਵਿੱਚ। ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਨੌਜਵਾਨੋ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਸੁਨਤ 'ਤੇ ਅਮਲ ਕਰੋ।
ਇਹ ਨਾ ਆਖੋ ਕਿ ਮੈਂ ਕੜਾ ਫੁੱਲਾਂ ਦਰਬਾਰ ਤੋਂ ਲਿਆਇਆ ਤੇ ਮੈਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਲੋਹੇ ਜਾਂ ਚਾਂਦੀ ਮੈਂ ਪਹਿਨ ਲਿਆ, ਚਾਂਦੀ ਦਾ ਵੀ ਹੋਵੇ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਨ ਸਕਦੇ ਅਗਰ ਉਸ ਮਿਕਦਾਰ ਮਖਸੂਸਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਵੇ, ਬਲਕਿ ਕੜਾ ਨਹੀਂ ਪਹਿਨ ਸਕਦੇ, ਅੰਗੂਠੀ ਪਹਿਨੋ ਨਬੀ ਦੀ ਸੁਨਤ। ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰ ਹਜ਼ਰਤ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਅੰਗੂਠੀ ਉਤਾਰ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਫਰਮਾ ਸਿੱਦੀਕ ਦੇ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਖਵਾ ਕੇ ਲਿਆ। ਹਜ਼ਰਤ ਸਿੱਦੀਕ ਜਦੋਂ ਟੁਰੇ ਨਾ ਤੇ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਤੇ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਇਸ਼ਕ ਨੇ ਗਵਾਰਾ ਨਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਸੀ ਤੇ ਉਹਦੇ ਚ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਨਬੀ ਦਾ ਨਾਮ ਇਕੱਠਾ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਅਜ਼ਾਨ ਬਿਲਾਲ ਪੜਦਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅਸ਼ਹਦੁ ਅੱਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਾਹ ਦੇ ਬਾਅਦ ਅਸ਼ਹਦੁ ਅੰਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਅੱਲਾ ਰਸੂਲ ਦਾ ਨਾਮ ਇਕੱਠਾ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਰੱਬ ਦੀਆਂ ਤਸਬੀਹਾਤ ਕਰਨਾ ਤੇ ਵਿੱਚ ਅਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕ ਅਯੂਹਨ ਨਬੀ ਤੇ ਦਰੂਦ ਨਬੀ ਤੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਰੱਬ ਨੇ ਤੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਕਿਧਰੇ ਜੁਦਾ ਕੀਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਕਰਨਾ? ਆਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਕਾਰੀਗਰ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗਿਆ ਅੰਗੂਠੀ ਉੱਤੇ ਨਾ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਅੱਲਾ ਲਿਖ ਤੇ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਮੁਹੰਮਦ ਲਿਖ। ਚੰਦ ਦਿਨ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨਾ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਬੂ ਬਕਰ ਯਾਰ ਉਹ ਮੈਂ ਅੰਗੂਠੀ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਲਿਆਓ ਨਾ। ਅੱਛਾ ਯਾਰ ਮੈਂ ਆਸਾਨ ਕਰਾਂ ਬਾਈ ਅਬਦੁਲ ਸਤਾਰ ਮੈਨੂੰ ਇਹਨੇ ਗਿਫਟ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਹਾਰ ਤੇ ਚਾਦਰਾ ਔਰ ਬਾਈ ਮਹਿਬੂਬ ਆਲਮ ਨੇ ਇਹ ਕੋਈ ਗਿਫਟ ਪੈ ਕੇ ਯਾਰ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਲੋਕ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦੇ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਤੇ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਦੇਵਣ ਜਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਵਾਂ ਤੇ ਗਿਫਟ ਪੈਕੇਜ ਪੈਕ ਕਰਕੇ ਤੇ ਹੋਵੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜਾ ਆਸ਼ਕ ਰਸੂਲ ਤੇ ਪੇਸ਼ ਕਰੇ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਰੱਬ ਦਾ ਵੀ ਮਹਿਬੂਬ ਹੋਵੇ ਤੇ ਯਕੀਨਨ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਕੋ ਗਿਫਟ ਪੈਕ ਤੇ ਕੀਤਾ ਹੀ ਹੋਵੇਗਾ ਨਾ, ਸੋਹਣਾ ਜਿਹਾ ਬਣਾਇਆ ਹੋਵੇਗਾ। ਸਿੱਦੀਕ ਲੈ ਕੇ ਜਦੋਂ ਗਏ ਨਾ ਤੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਅੰਗੂਠੀ ਪਕੜੀ ਤੇ ਉੱਤਰ ਲਿਖਿਆ ਅੱਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਖਵਾਇਆ ਸੀ, ਇਹ ਆਪਣਾ ਵੀ ਲਿਖਵਾਇਆ ਜੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਵੀ ਲਿਖਵਾਇਆ ਜੇ। ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਖਾਜੇ ਖਾਜਗਾਂ ਇਮਾਮ ਨਕਸ਼ਬੰਦੀਅਤ ਇਮਾਮ ਰਬਾਨੀ ਕੰਦੀਲ ਨੂਰਾਨੀ ਹਜ਼ਰਤ ਸ਼ੇਖ ਅਹਿਮਦ ਸਰਹੰਦੀ ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦਨਾ ਮੁਜੱਦਦ ਅਲਫਸਾਨੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਮੇਰੇ ਕਾਮਿਲ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਆਪ ਦੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਕਾਮਿਲ ਹਜ਼ਰਤ ਖਾਜਾ ਮੁਹੰਮਦ ਬਾਕੀ ਬਿੱਲਾ ਸਰਕਾਰ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਅਲੈਹ ਉਹ ਬਾਕੀ ਬਿੱਲਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮੁਰੀਦ ਨੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਪੁੱਛਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਂ ਬਾਕੀ ਬਿੱਲਾ ਤੇ ਬਾਕੀ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਫਾਨੀ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਫਰਮਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਆਵੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛ ਲਵੇ, ਨਾਲ ਫਰਮਾ ਮੇਰਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਕੋਈ ਨਾ ਪੜ੍ਹਾਵੇ ਕੋਈ ਆਵੇਗਾ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਵਾਲਾ। ਆਪਦਾ ਜਦੋਂ ਜਨਾਜ਼ੇ ਦੀ ਕਤਾਰਾਂ ਲੋਕ ਬਣਾ ਕੇ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਇੱਕ ਸਵਾਰੀ ਤੇ ਸਵਾਰ ਨਕਾਬ ਪੋਸ਼ ਆਇਆ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੜ੍ਹਾ ਕੇ ਤੁਰ ਪਿਆ। ਉਸ ਮੁਰੀਦ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਕਦਮ ਪਕੜ ਕੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਪਾਪਾ ਜੀ ਇਹ ਜਾਂਦੀ ਵਾਰੀ ਦੱਸਿਆ ਆ ਜਾਏ ਬਾਕੀ ਕਿਹਨੂੰ ਆਖਦੇ ਨੇ ਫਾਨੀ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਨਕਾਬ ਹਟਾਇਆ ਤੇ ਮੁਰੀਦ ਵੇਖ ਕੇ ਹੈਰਾਨ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਜਿਹਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੜਿਆ ਉਹ ਵੀ ਬਾਕੀ ਬਿੱਲਾ, ਜਿਹਨੇ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੜਾਇਆ ਉਹ ਵੀ ਬਾਕੀ ਬਿੱਲਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਜੇ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਤੇ ਸੁਣ ਲੈ, ਫਾਨੀ ਉਹ ਪਿਆਈ ਬਾਕੀ ਆ ਪਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਔਲੀਆ ਅੱਲਾਹ ਲਾ ਯਮੂਤੂਨ ਵਲਾਕਿ ਯੰਤਕਿਲੂਨ ਮਿਨ ਦਾਰਿਲ ਫਨਾ ਇਲਾ ਦਾਰਿਲ ਬਕਾ। ਕੌਣ ਕਹਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੋਮਿਨ ਮਰ ਗਏ, ਕੈਦ ਸੇ ਛੂਟੇ ਵੋ ਆਪਣੇ ਘਰ ਗਏ। ਉਹ ਖਾਜਾ ਬਾਕੀ ਬਿੱਲਾ ਦੇ ਘਰ ਮਹਿਮਾਨ ਆਏ ਤੇ ਘਰ ਖਾਵਣ ਲਈ ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਘਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤੰਦੂਰ ਵਾਲੇ ਦੀ ਦੁਕਾਨ, ਰੋਟੀਆਂ ਵੇਚਣ ਵਾਲਾ ਨਾਨ ਬਾਈ। ਉਹਨੂੰ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਕਿ ਫਕੀਰ ਦਾ ਦਾਰੇ ਤੇ ਪਰੌਣੇ ਬੜੇ ਆ ਗਏ ਤੇ ਹੋਵੇ ਨਾ ਤੇ ਘਰ ਖਾਵਣ ਲਈ ਕੁਛ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਉਹਨੇ ਰੋਟੀਆਂ ਦਾ ਤਬਾਕ ਭਰ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਖਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਘਰ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ। ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇੰਝ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਚੰਗਾ ਚੋਖਾ ਪਕਾਓ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਥੋੜ੍ਹਾ ਪਾਣੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਾਲ ਲਿਆ ਕਰੋ ਅਤੇ ਕਟੋਰੀ ਭਰ ਕੇ ਹਮਸਾਏ ਦੇ ਘਰ ਭੇਜ ਦਿਆ ਕਰ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹਦੇ ਘਰ ਕੁਝ ਨਾ ਬਣਿਆ ਹੋਵੇ। ਉਹ ਰੋਟੀਆਂ ਖਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਘਰ ਆਈਆਂ, ਉਹ ਰੋਟੀਆਂ ਆਪਣੇ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਖਿਲਾਈਆਂ, ਮਹਿਮਾਨ ਚਲੇ ਗਏ, ਆਪ ਆ ਗਏ ਉਸ ਇਹ ਬਾਈ ਜਾਨ ਨੂੰ ਬਿਠਾਓ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਗਏ। ਆਪ ਨਾਨ ਬਾਈ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਆ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਉਸ ਤੰਦੂਰ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਅੱਜ ਮੇਰੀ ਤੇ ਬੜੀ ਇੱਜ਼ਤ ਰੱਖੀ ਆ ਤੇ ਮੰਗ ਜੋ ਮੰਗਣਾ। ਉਹ ਦਰਵੇਸ਼ਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਉਹਨੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਦੇ ਸਦਕੇ ਰੱਬ ਬੜਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤੇ ਦੁਆ ਹੀ ਕਰਿਆ। ਫਰਮਾਇਆ ਝੱਲਿਆ ਫਕੀਰ ਦੀ ਮਾਂ ਜੀ ਕੁਝ ਮੰਗ ਲੈ। ਉਹਨੇ ਦੁਬਾਰਾ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੁਆ ਹੀ ਕਰਿਆ ਜੀ। ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਝੱਲਿਆ ਫਕੀਰ ਦੀ ਮਾਂ ਜੀ ਕੁਝ ਮੰਗ ਲੈ। ਉਹ ਤੇ ਹੋ ਗਿਆ ਸਿੱਧਾ, ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਮੈਂ ਲੱਗਾ ਜੇ ਮੰਗਣ। ਫਰਮਾਇਆ ਮੰਗ, ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਮੈਂ ਮੰਗਣ ਲੱਗਾ ਜੀ। ਫਰਮਾਇਆ ਮੰਗਣਾ, ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਕੁਝ ਦੇਣਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਬਾਕੀ ਬਿੱਲਾ ਬਣਾ ਦੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਬਣ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀਆਂ ਰਾਤਾਂ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਬਾਕੀ ਬਿੱਲਾ ਬਣਾ ਦੇਵਾਂ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਸੁਣਿਆ, ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਕਰੀਮ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਦੇ ਕੇ ਲਵੇ ਨਾ, ਤੇ ਤੇਰੇ ਜਿਹਾ ਕਰੀਮ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਹੁਣ ਲੱਭਾਂ ਚੋਂ ਕੱਢਿਆ ਜੇ ਕੇ ਮੰਗ, ਮੈਂ ਮੰਗਿਆ ਤੇ ਦਿਓ। ਖਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਪਕੜਿਆ ਤੇ ਹੁਜਰੇ 'ਚ ਲੈ ਗਏ, ਹੁਜਰੇ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬੰਦ ਕੀਤਾ। ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਅੱਲਾਹੂ ਦੀਆਂ ਸਦਾਵਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ
तीन दिन के बाद जो दरवाजा खुलिया तो वेखन वाले कहते ने पता ही ना लगे नान वाला केड़ा है तो बाकी बिल्ला केड़ा है। एको ही निशानी है कि नान वाला बेहोश है तो बाकी बिल्ला होश है, क्योंकि नान वाले को बाकी बिल्ला बन के वह रहमत बर्दाश्त ही ना होइया जिहड़ियां रब हर वेले बाकी बिल्ला ते बरसांदा सी। नौजवान पता लग गया तेन रात बाकी बिल्ला नाल गुजारे बाकी बिल्ला बन जाए। अबू बकर तेन रात गारे च नबी नाल गुजार के जदू मदीने आए, मदीने वालियां नूं पता ही ना लगे अबू बकर केड़ा नबी केड़ा आए। कोई सिद्दीक दे हाथ चमदा कोई नबी दे कदम चमदा आए। इश्क ने कबूल ना कीता अबू बकर अपनी चादर लैके नबी ते साया करके खलो गए। फरमान लगे लोगों केड़े भुले खिज पै गए हो नबी फरमाया कतरा बंज पिया दरियावे ते फिर वो कौन कहावे जिदे ते अपना आप गवावे आप ओह बन जावे। पानी का कतरा दरिया च सुटिए ते फिर बाहर निकलदा वो दरिया बन जांदे। दरिया सखी उन्दे ने कहंदे ने तू निका जाओ के मेरे तो मर चलिया ते मैं को तेनू मिटन देना आ जा तेनू दरिया बना के नाल ही लै चलना। मेरे नबी तो जदों सिद्दीक ने अपनी जात मुकात के फना कर दी ना तो हजूर ने फरमा सिद्दीक तो मेरे तो फना हो चलिया तो मैं तेन को फना होने देना है आ जा गुंबद खिजरा च कबर च कट्ठे ही लेटिए। जो फरिश्ते मेरे तो दरूद पढ़ आवन के नाल सलाम तेरे ते भी पढ़ के जाया करे। وَالَّذِي يُصَلِّي عَلَيْكُمْ وَمَلَائِكَتُهُ گرامی قدر یہ اسے دی کہ جنہوں ہر لمحے نبی نے اپنے نال رکھیا وہ دے رب نے بھی انہوں ہر لمحہ نبی دے نال رکھیا یہ اسے دی کہ اکبر کائنات دا سب تو بڑا عشق رسول ہے۔ لو بھائی اب دوستار بھائی ہون ادھار کرنا کہ نہیں اب تو اڈا کی جاندہ ہے آؤ کہنے سنا دیو फस गई जान शिकंजे अंदर ते जो वेलने विच गन्ना रूह आखिया जो मुहम्मद अज रवे ते मन्ना। चलो भाई दो मिनट च तीन मिनट मैं वाक्य सुना दे है ते बड़ा लंबा जी। अच्छा भाजी अच्छा जी चलो मिल के जावे तो गले मिल के जावे। ग्रामी कदर हजरात ये चूंकि सियाल शरीफ दे दूल्हा दे गुलाम ने मैंने कह रहे सन कि सानू तौंसा शरीफ दी तुसी गल सुना दे वो सुना दे हजरत खाजा अल्लाह बख्श तौंसवी रहमतुल्लाह अलैह ताजदारे तौंसा शरीफ आप नमाज पढ़ने वास्ते मस्जिद च जांदे ने ते तौंसा शरीफ च ना मस्जिद के सामने एक हिंदू की दुकान है। वो है तो हिंदू मगर बाबे ना प्यार हो गया। जो अल्लाह के वली ना प्यार होया ना तो आपने नमाज पढ़ने आना तो उस हिंदू ने ना दुकान से अदब से उठ के खलो जाने वली दे अदब च उठ के खलो के ना ते उन्हें अपने हिंदुआं वाले स्टाइल च इस तरह हाथ जोड़ के ना ते दूरी वेख के कहना बाबा जी भलिया नू लाज भलिया दी भलिया नू लाज बोलते ही नहीं भलिया नू लाज भलिया दी। आपने गुजर जाना फजर वेले जुहर वेले आसर वेले मगरी वेले अशा इशा वेले आना ना उन्हें हर नमाज ना कहना बाबा जी भलिया नू लाज भलिया दी आपने वेख के गुजर जाना। आखिर हजरत खाजा अल्लाह बख्श तौंसवी रहमतुल्लाह इतने ज़ईफ ते कमज़ोर ते वडेरे हो गए कि आप उठ नहीं सकते टुर नहीं सकते मगर नमाज पढ़न जाते हैं डोली च बैठ के गुलामा डोली बना ली तो डोली उठा के मस्जिद च लै जाना आपने नमाज बाद जमात पढ़नी तो आ जाना उन्हें डोली वेख के घुट के खलो जाना तो कहना बाबा जी भलिया नू लाज भलिया दी तुसी भी एक बार बोलो भलिया नू लाज फिर बोलिया जे भलिया नू लाज भलिया दी। खाजा साहब रहमतुल्लाह दी डोली गुजर दी आखिर एक दिन आप फजर दी नमाज पढ़न आए हिंदू दी आवाज ना आई जोहर वेले आए आवाज ना आई असर वेले आए आवाज ना आई मगरिब वेले आए आवाज ना आई इशा वेले आए ते आवाज ना आई। डोली ने हुक्म दिता नौजवानों नू कि जरा डोली रोको डोली रोक के आपने पर्दा हटा के वेख्या तो हिंदू की दुकान अज बंद है। मुरीदा नू फरमा पता करो दी अज दुकान क्यों बंद है। मुरीदा ने अर्ज की हजूर सुने आज बड़ा बीमार है इना बीमार आखिरी वेला आ गया है खाजा अल्लाह बख्श तौंसवी
रहमतुल्ला अलैह ने फरमाया आज नमाज बाद ही पढ़ांगे डोलियों दे घर ले जाओ उन दस के आइए पलियां नु लाज पलियां पलियां नु लाज हुण बोलो सुभान अल्लाह आप दी डोली आई ते आपने देखा कि दरवाजे नो दे घर नो ताला लगया ते सारे ओदे पुत्र ओदे रिश्तेदार गली च खड़े फरमाया मैं ओदा पता लैन आया मेरा यार है उन आख्या बाबा जी हिंदू है ते ओ मर रहे है ते ओदी रूह हलक च अटक गई है रूह ने निकल रही आलम नजर ते साडे च रिवाज हिंदुआं च जिहड़ा मरदा होवे ओदे करीब कोई नहीं जांदा आपने फरमाया हिंदुआं दा रिवाज मैं ते मुसलमान मैनू ते जावण दिओ वो कहन लगे बाबा जी नहीं असी नहीं जान देना साडे च रिवाज मरन वाले दे करीब कोई नहीं जांदा आपने दो चार मरतबा आख्या हिंदू ना मन्ने ते आप जला ले जाके हजरत ख्वाजा अल्लाह बख्तौत भी फरमान लगे जाओ फिर असा नहीं ना आना ते उन्हें भी नहीं जाना जब तक असा नहीं आना उन्हें भी नहीं जाना एना फरमा के डोली नु हुक्म दिता घर वाले इनू दरा डोली नु लै चलो घर आता ले डेरे ते आ गया एक दिन गुजर गया दो दिन गुजर गए तीन दिन गुजरे ओदी रूह ही ना निकले हिंदू परेशान अखां ताड़े लगियां वेखन रस्ता यार सजन दा भाई अखां ताड़े लगियां वेखन रस्ता यार सजन दा ओदी रूह हलक च आके अट गई रोंदा ते दरवाजे वल वेख के दिल च कहंदा बाबा मैं तेनू रोज मिलन नहीं आउंदा रिहा अज मैं नहीं आ सकता ते तू ते आ सकदा ना ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਉਡੀਕਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਮਹਬੂਬ ਦੀਆਂ ਨਾ ਰੂਹ ਨਿਕਲਦੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹਦੀ ਜਾਨ ਨਿਕਲ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ ਮਹਬੂਬ ਆ ਰਹੇ ਨਾਲੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਵੱਲ ਵੇਖਦਾ ਨਾਲੇ ਰੋਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਖਦਾ ਮਹਬੂਬ ਮਹਬੂਬ ਮੇਰੇ ਆ ਜਾ महबूब मेरे आ जावा रो रो के न मर जावा ते डुब हंजुआ दे विच चले आवा तू आवे ते तर जावा ਜਵਾਨੋ ਨਾਲੇ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਮਾਰਦਾ ਨਾਲੇ ਰੋਂਦਾ ਇਧਰ ਰੂਹ ਹਲਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਟਕ ਗਈ ਹੈ ਨੌਜਵਾਨ ਇਧਰ ਮੌਤ ਦੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਵੀ ਆ ਕੇ ਖੜੇ ਨੇ ਉਧਰ ਹਿੰਦੂ ਬਾਬੇ ਕੋਲੇ ਆ ਗਏ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਬਾਬਾ ਜ਼ਰਾ ਜਲਦੀ ਆਇਆ ਜੇ ਤੁਸਾਂ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਉਹਨੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਟੋਲੀ ਟੁਰ ਪਈ ਨੌਜਵਾਨ ਇਧਰ ਬਾਬੇ ਦੀ ਟੋਲੀ ਜਾ ਰਹੀ ਉਧਰ ਉਹ ਰੋਈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਦੋ ਘੜੀਆਂ ਠਹਿਰ ਜਾ ਤਕਦੀਰੇ ਲਗੀਆਂ ਨੂੰ ਤੋੜ ਨਿਭਾ ਲੈਣ ਦੇ ਖੁਦ ਜਾਨ ਹਵਾਲੇ ਕਰ ਦੇ ਸਾਵਾ ਇਸ ਜਾਨ ਦਾ ਮਾਲਿਕ ਆ ਲੈਣ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਡੋਲੀ ਆ ਗਈ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੁੱਲਿਆ ਉਹਦੀ ਆਦਤ ਬਣੀ ਸੀ ਉੱਠਣ ਲੱਗਿਆ ਉੱਠਿਆ ਨਾ ਆ ਜਾਵੇ ਤੇ ਲੇਟਿਆ ਹੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਬਾਬਾ ਭਲਿਆਂ ਨੂੰ ਲਾਜ ਭਲਿਆਂ ਅਜਾ ਸਾਹਿਬ ਆ ਕੇ ਉਹਦਾ ਸਿਰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਗੋਦੀ 'ਚ ਰੱਖ ਕੇ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਰੀ ਰਾਹਾਂ 'ਚ ਗੁਜ਼ਾਰ ਕੇ ਟੁਰ ਚੱਲਿਆ ਜਾਂਦੀ ਵਾਰੀ ਪੜ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਕਲਮਾ ਤੈਨੂੰ ਕਿਆਮਤ ਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗਾ ਕਿ ਭਲਿਆਂ ਨੂੰ ਲਾਜ ਭਲਿਆਂ ਦੀ ਉਹਨੇ ਆਖਰੀ ਵੇਲੇ ਅੱਖ ਰੱਖੀ ਬਾਬੇ ਦੇ ਮੁੱਖ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਤੇ ਰੂਹ ਪਰਵਾਜ਼ ਕਰ ਗਈ ਮੇਰਾ ਇਮਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਰੂਹ ਵੀ ਜਾਂਦਿਆਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹੋਵੇਗੀ ਲੈ ਸਜਣਾ ਅਸਾਂ ਤੋੜ ਨਿਭਾਈ ਤੇ ਜਾਨ ਤੇਰੇ ਮਿਲ
गई कुल खुदाई। अल्लाह बख्शता हूँ उठ के उसकी औलाद नूं फरमा लगे इन अग ना लाया जे इन साड़िया जे ना ये तुहाड़ा नहीं साड़ा हो गया। हिंदू कह लगे बाबा जी सारी जिंदगी साड़ा रहा तो हूँ तुहाड़ा किवें हो गया। उन्हें लकड़ियां कट्ठिया करके जो अग लाई सारिया लकड़ियां सड़ गई तो वह लूं भी ना सड़िया। चुक के बाबे के दरबार से छड़ के कह लगे बाबा जी ये साड़ा नहीं है तुहाड़ा हो गया। आपने फरमाया झले हो तो दुनिया की अग है इनू तो दुदख की अग भी नहीं साड़ना क्योंकि भलिया लाज भलिया भलिया लाज भलिया दी है। अल्लाह ताला दी बारगाह आखे तो अल्लाह मेरी तुहाड़ी हाजरी कबूल फरमाए। भाई अब्दुल सत्तार इन्हां दे भाईजान और इन्हां दे तमाम बेटे और इन्हां दे अहले खाना अल्लाह तमाम नूं दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की अता फरमाए। आउन जाण वाले नूं अल्लाह बरकत अज़ीम अता फरमाए। आमीन। वाखिरो दवाया अनिल हमदुलिल्लाह रब।